أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بزرگوار بھائیو عصر کے بعد یہ آیت کریمہ میں بیان کر رہا تھا اس میں چار مضمون ہیں چار مضمون سمجھنے کے لیے چار دن چاہیے www.atabliq.com The Reviver of Iman کہ ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا میں عصر کے بعد یہ سمجھا رہا تھا کہ ایک ہے کھانا اور ایک ہے چکھنا دونوں میں آسمان زمین کا فرق ہے ہم دنیا میں جو مرتے ہیں تو مرتے نہیں ہیں موت کا مزہ چکھتے دیگ کے چار چاول دادا کو دیے کہ دادا ذرا چکھیو نمک مرچ کیسا ہے انہوں نے چکھا تو اس طرح سے موت کا مزہ چکھتے ہیں اور اس کی شکل یہ ہوتی ہے کہ ہماری یہ باڈی کار ہے ہم اس میں بیٹھ کر ڈیلنگ کر رہے ہیں گاڑی کو استعمال کر رہے یوز کر رہے ہیں یہ ہماری یہ اس دنیا کی زندگی ہے پھر جب ہم مر جاتے ہیں تو ونڈو کھول کر چابی لے کر گھر میں چلے جاتے ہیں اور گاڑی گھر کے سامنے پڑی ہے لیکن اس گاڑی سے ہمارا تعلق ہے چابی اس کے ہمارے ہاتھ میں ہے کوئی دوسرا اس گاڑی کو لے جانا نہیں لے جا سکتا ٹھیک اسی طرح سمجھ لو کہ جب ہم مرتے ہیں تو روح نکل کر کے گئی چابی لے کر گئی چابی لے کر گئی یعنی اس روح کا اس بدن کے ساتھ تعلق باقی رہتا حدیثوں میں اس کو اس طرح سمجھایا ہے کہ جب جنازہ لے کر چلتے ہیں تو اگر اچھے آدمی کا جنازہ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے قدمونی قدمونی مجھے جلدی لے چلو مجھے جلدی لے چلو اور اگر برے آدمی کا جنازہ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے اینا تذہبون بہا اینا تذہبون بہا ارے مجھے کہاں لے جا رہے ہو مجھے کہاں لے جا رہے ہو تو میت ایک کہتی ہے تو حیات کا اس کے ساتھ تعلق ہے جبھی تو کہتی ہے اگر حیات کا تعلق منقطع ہو گیا اور یہ میت اینٹ پتھر جیسی ہو گئی تو اینٹ پتھر کہاں بولتے ہیں اور یہ حدیث تو آپ کی سنی ہوئی ہے کہ جب میت کو دفن کر کے لوگ لوٹتے ہیں تو ابھی وہ چپلوں کی چاپ سن رہی ہوتی ہے اور فرشتے آ جاتے ہیں ایگزام کے لیے امتحان لینے کے لیے کس بات کا امتحان لینا ہے پچھلے مدرسے میں کیا پڑھ کر آیا ہے ہمارے یہاں جو درجے میں داخلہ لینا چاہتا ہے اس کے قابل ہے نہیں ہے اس کا ایگزام ٹیسٹ ہوتا ہے ایگزامینیشن ٹیسٹ سے ہوتا ہے تو اللہ نے اس دنیا میں انبیاء کے ذریعے سے علوم نازل کیے 104 کتابیں آئی بہت سارے انبیاء آئے ہم اس دنیا میں زندگی گزار کر کے اگلی دنیا میں داخل ہو رہے ہیں اگلے مدرسے میں داخل ہو رہے ہیں تو یہ علوم عالیہ جو زمین پر اتارے گئے تھے یہ پڑھ کر آیا ہے یا جاہل آیا ہے یہی تین سوال ہوتے ہیں مر ربو کا ما دینو کا ما تقول فی ھذا الرجل تیرا رب کون ہے تیرا دین کیا تھا
कि हुजूर की जियारत करवा कर पूछा जाता है कि इनके बारे में तेरा अकीदा क्या था, कि जो अल्लाह ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से उलूम नाजिल किए हैं इस दुनिया में कुरान और हदीस वगैरह की शक्ल में, ये कुछ पढ़कर जानकर गया है या कोरा गया है? वहां जाकर कौन से दर्जे में उसे दाखिला दिया जाए? उसका एग्जामिनेशन टेस्ट होता है, तो तीन सवाल आते हैं, तीनों के जवाब जरूरी हैं। दो के जवाब दोगे, एक का नहीं दोगे तो नहीं चलेगा, तीनों के जवाब जरूरी। मुझे तो ये समझाना है कि अभी लोग लौटे हैं, उनके जूतों की चप्पलों की आहट और चाप मैयत सुन रही है और फरिश्ता है। इससे क्या समझ में आया कि रूह का उस बॉडी के साथ ताल्लुक है? अगर ईंट पत्थर जैसी हो गई है बॉडी तो फिर उससे क्या सवाल जवाब होंगे? उसके साथ रूह का ताल्लुक है। इतने दलाइल काफी हैं समझने के लिए कि गाड़ी में से आदमी उतर कर विंडो खोल कर चाबी लेकर घर में चला गया, तो उस चाबी ले गया है तो उसका गाड़ी के साथ ताल्लुक है। ऐसा जब हम मरते हैं, हमारे बदन में से रूह परवाज कर जाती है, उड़ जाती है, तो परवाज करने के बाद भी रूह का बदन के साथ ताल्लुक रहता है। दुनिया के लोग यानी एजुकेटेड ऊंची अकल वाले, हाई क्लास अकल वाले, उनकी समझ में ना आए तो ना आने दो। अल्लाह के नबियों ने जो उम्मत इंसानों को तालीम दी है वो तालीम यही है, कुरान और हदीस इससे भरे पड़े हैं कि मरने के बाद भी रूह का बदन के साथ ताल्लुक रहता है। फिर कब्र में अजाब भी होता है और राहतें भी पहुंचती है। ये जो लोगों में मशहूर है कि अजाब कब्र बरहक, ये आधा मसला है, ये पूरा मसला नहीं है। कब्र में अजाब ही अजाब नहीं होता है, बुरे लोगों को अजाब होता है, पर अल्लाह के अच्छे बंदों के लिए तो राहतें हैं। ये हदीसें, बेशुमार हदीसें हैं जो आप हजरात ने सुन रखी होंगी कि नेक बंदे के लिए जन्नत की तरफ खिड़की खोल दी जाती है, बुरे के लिए जहन्नम की तरफ खिड़की खुल जाती है, इसके लिए भीनी भीनी खुशबूदार हवाएं आती हैं, इसको फरिश्ता गुर्दे लेकर मारता है, ये जो खिड़कियां खुली, ये बुरे बंदे के लिए अजाब और अच्छे बंदे के लिए राहतें। तो पूरा मसला ये है कि कब्र में पहुंचने के बाद, इस जिंदगी से आगे गुजर कर कब्र में पहुंचने के बाद में अच्छे बंदों के लिए राहतें हैं और बुरे बंदों के लिए सजाएं हैं। लोग ये समझते हैं कि बस अजाब कब्र, बस यही पूरा मसला है, ये पूरा मसला नहीं है। और जब ये कहो कि कब्र में लड्डू भी मिलेंगे तो ये एजुकेटेड भी तैयार हो जाएंगे लड्डू खाने के लिए, हाँ लड्डू मिलेगा तो खाएंगे, और डंडा पड़ेगा तो वो अजाब कब्र कोई चीज नहीं है, डंडा पड़ेगा तो इसको नहीं मानना। तो इसलिए मेरे भाइयों, जहन साफ कर लो पहले कि ये आधा मसला है, और कुरान करीम में और अहादीस शरीफा में कभी कभी आधा मसला बयान किया जाता है, जबकि दूसरा आधा हर इंसान अपनी अकल से समझ सकता है, तो वहां आधा मसला बयान करके छोड़ देते हैं। कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूतिल मुल्क मन तशा وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير ان الله على كل شيء قدير। कहो ऐ अल्लाह, मुल्क सारा आपका है, पूरी कायनात के मालिक अल्लाह, मालिक الملك, जब सारा मुल्क उनका है तो दुनिया का मुल्क जिसको चाहें, तू तिल मुल्क मन तशा, जिसको आप चाहें हुकूमत दें, वतन से उल मुल्क मन तशा, और जिससे चाहें हुकूमत वापस ले लें, वह तो इज्जो मन तशा, और जिसको चाहें इज्जत से सरफराज करें,
वो तो विल्लो मंतशा, जिसको चाहे रुसवाई से दो चार करें। आपके कब्जे में खैर है, बेदिकल खैर। बताओ शर किसके कब्जे में है? देखो ईमान खैर है, ये अल्लाह के कब्जे में है, और कुफ्र व शिर्क शर है, ये शर किसके कब्जे में है? जो दुनिया में मुशरिक हैं, जो दुनिया में काफिर हैं, वो शिर्क और कुफ्र में जो मुब्तिला हैं, तो ये शर किसके कब्जे में है? ये भी अल्लाह के कब्जे में है। लेकिन बेदिकल खैर कहा, वह शर छोड़ दिए, और वह शर छोड़ करके आगे कायदा कुल्लिया बताया, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है, तो शर पर भी कादिर। तो कुरान और हदीस में बेशुमार मिसालें हैं कि मसले के एक हिस्से को बयान करते हैं, दूसरे को छोड़ देते हैं। कहां जहां कोई करीना हो जिससे ये समझ में आए कि जो छोड़ दिया है वो भी मुराद है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर से समझ में आ जाएगा कि शर पर भी अल्लाह की कुदरत है। और ऐसा करने में मौके के मुनासिब जो बात होती है वो जिक्र की जाती है, जो मौके के लिए मुनासिब न हो उसको जिक्र नहीं करते। आपके मुल्क में दूसरे मुल्क का प्रेसिडेंट आया, सदर वजीर आजम आ गया, तो फंक्शन करते हैं, जलसा करते हैं और एड्रेस देते हैं, सिपासनामा देते हैं एड्रेस। तो उस बादशाह के जो आज मेहमान आया है उसके मुल्क की बड़ी बड़ी चीजें जिक्र करेंगे कि इनके यहां इतने रेलवे फैली हुई है, इतने जहाज हैं, इतने इंजीनियर हैं, इतने साइंटिस्ट हैं, इतने ऐसे हैं, इतने ऐसे हैं, सारी अच्छी अच्छी चीजें बयान करेंगे। लेकिन इनके मुल्क में इतने खिंजीर हैं, इतने गधे हैं, इतने कुत्ते हैं, ये नहीं बयान करेंगे, ये बयान करने का मौका नहीं है। लेकिन अगर उस मुल्क की कोई हिस्ट्री लिखेगा तो फिर सब बयान करेगा कि गधे को खिंजीर भी यहां पाए जाते हैं, कुत्ते भी पाए जाते हैं, ये भी जानवर वो भी जानवर। तो हिस्ट्री लिखने वाला उसका सब्जेक्ट तो दूसरा है, मुल्क की हर चीज लिखनी है, और एड्रेस दे रहे हैं तो वहां काबिल तारीफ जो चीजें वही हैं। तो अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं, कहो अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, आप मुल्क के बादशाह, पूरी कायनात आपकी है, ये तारीफ की चीज है। जिसको दें मुल्क दें, जिससे चाहे ले लें, ये दोनों काबिल तारीफ है। जिसको चाहे इज्जत दें, जिसको चाहे जिल्लत से दो चार कर, ये भी काबिल तारीफ। आपके हाथ में खैर है, आपके हाथ में शर है, ये कहना इस तारीफ का मौका नहीं है। इसलिए ये देखल खैर कहकर वह शर छोड़ दिया और आगे करीना ले आए कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। इसी कायदे को यहां जारी करो। अगर ये कहा जाए कि खबर कब्र के अंदर मजे आएंगे, कब्र में मजे आएंगे, लखनऊ में हम एक मरतबा एक बड़े हजरत की ताजियत के लिए गए, तो जिस कब्रिस्तान में दफन किया था तो हमने सोचा कि वहां भी हुआ है, तो हमने वहां जाकर मालूम हुआ कि कब्रिस्तान नाम है ऐश बाग, मौलाना मंजूर नौमानी उसमें दफन है, ऐश बाग। तो अगर ये जूस बयान करेंगे तो कौन डरेगा गुनाहों से? और ये कि अगर गुनाह करोगे तो कब्र में मुर्गा बनाया जाएगा, तो आदमी गुनाह से बचने की कोशिश करेगा। तो ये जूस बयान करना मसलहत नहीं है, ये जूस बयान करना मसलहत है। तो इसका ख्याल रख करके आधा मजमून बयान करते हैं, आधा छोड़ते हैं। बहरहाल ये हाई एजुकेटेड लोग जो हैं, दुनिया के लोग, अकले जिनके पास बहुत ज्यादा है, ये जो मुसलमानों में फिरके बने हैं वो चार बुनियादों पर फिरते बने हैं। वो आपके समझने का मजमून नहीं, तालिब इल्मों के समझने का है। आपके समझने का तो ये है कि उन चार सब्जेक्ट, जिन चार सब्जेक्ट की वजह से ये इस्लामी फिरते बने हैं, उसमें एक मौजू ये है कि नीचे अक्ल ऊपर नकल, या उसका नकल नीचे अक्ल ऊपर, इसमें इख्तिलाफ हुआ। मोतजिला ये कहते हैं नकल नीचे है, यानी कुरान और हदीस नीचे है, नकल माने कुरान और हदीस से नीचे है, और हमारी अक्ल ऊपर है। हमारी अक्ल की समाई में कुरान और हदीस की जो बातें आएंगी हम मानेंगे,
और अगर हमारी समाई में कुरान हदीस की वो बातें नहीं आती है, तो फिर हम अगर हदीस की बात है तो कहेंगे हदीस मौजू है, और कुरान में है तो उसकी तावील करेंगे, कुछ न कुछ तावील करेंगे। अहलुस सुन्ना वल जमा कहते नहीं, नकल ऊपर है अक्ल नीचे है। कुरान और हदीस में जो बात आई है वो हमारी अक्ल की समाई में आए या ना आए हम मानेंगे, लेकिन एक शर्त है कि नकल सही हो और अक्ल भी दुरुस्त हो। आजकल अनाप शना कुरान में तो कोई लफ्ज कुरान में गलत तावीलात होती हैं, लेकिन हदीसों में तो मौजू ज़ईफ हर तरह की हदीसें हैं। अकाइद के बाब में ज़ईफ हदीस नहीं चलती, मसाइल के बाब में चलती, अकाइद के बाब में नहीं चलती। तो इसलिए हर बात सुनी हुई मान लेना ये गलत। कुरान करीम में वाज़े तौर पर एक बात आई है, सही हदीस में आई है, तो अब हमारी अक्ल की समझ में आए या ना आए उसे हम मानेंगे। तो नकल ऊपर है अक्ल नीचे है, नकल को मानना है मगर नकल सही हो। कुरान में है तो कुरान की वाज़े जाहिर इबारत हो, और हदीस में हो तो हदीस सही हो, तो फिर अकल की समझ में आए या ना आए उसे मानना है। ये अहलु सुन्ना वल जमा का मजहब है, इसलिए अहलु सुन्ना वल जमा ये कहते हैं कि कब्र में पहुंचने के बाद में रूह और जिस्म दोनों को अजाब भी होगा और दोनों को राहत भी पहुंचेंगे। हो गए जुदा, गाड़ी यहीं पड़ी है, वो घर में चला गया, लेकिन उसका गाड़ी के साथ ताल्लुक है। रूहें आलम अरवाह में पहुंच गई, बरजख में पहुंच गई, लेकिन उसका इसके साथ ताल्लुक है। जब ताल्लुक है तो रूह को जब अजाब होगा तो जिस्म के अज्जा भी उस अजाब में और राहत में शरीक होंगे। ये अहलु सुन्ना वल जमा का मजहब है। इसको हमारे तालिब इलम कहते हैं कि हमें दिखाओ कि रूह और जिस्म दोनों को अजाब कैसे होता है, दिखाओ। तो हम तालिब इलमों से कहते हैं कि भैया ये दिखाने का मसला नहीं है, ये तो समझने का मसला है। समझने के मसले को आप यूं समझें, टेलीफोन तीन तरह के हैं, अब तो जब से मोबाइल आए हैं तो दो ही तरह के रह गए, वरना टेलीफोन तीन तरह के हैं। एक होता है PCO, इसका शहर की हद तक ताल्लुक होता है, शहर से बाहर नहीं जाएगा। और एक दूसरा टेलीफोन होता है STD, इसका पूरे मुल्क से ताल्लुक होता है, पूरे मुल्क में जाएगा, मुल्क से बाहर नहीं जाएगा। और एक है ISD, ये पूरी दुनिया से इसका ताल्लुक है। ये जो तीन किस्म के टेलीफोन हैं, ये तीन किस्म के बने कैसे हैं? ये एक्सचेंज है, इसमें तीन मशीनें रखे हैं। अगर पहले मशीन से आपके टेलीफोन का ताल्लुक है तो वो PCO है, वो शहर की हद तक जाएगा, आगे नहीं जाएगा। और अगर आपके टेलीफोन का ताल्लुक दूसरे मशीन से है तो पूरे मुल्क तक जाएगा, नेशनल। और अगर आपके टेलीफोन का ताल्लुक तीसरे टेलीफोन से, तीसरे एक्सचेंज मशीन से है तो इंटरनेशनल, पूरी दुनिया में जाएगा। ये जो तीन मशीनें हैं इनसे जो आपके टेलीफोन का ताल्लुक कायम होता है ये हुक्मी कहलाता है। और फिर जब आप डायल करते हैं और ये खास जगह पर घंटी बजती है या नहीं बजती है तो ये हकीकी ताल्लुक कहलाता है। आपने टेलीफोन का डायल किया, जवाब आया कि आपके टेलीफोन पर ये सेवा उपलब्ध नहीं है। आपने अमेरिका टेलीफोन किया और आपका टेलीफोन PCO है, जवाब ये आएगा। आपने एक टेलीफोन डायल किया है, मोबाइल में बटन दबाया तो अमेरिका के एक खास शहर में एक खास घर में घंटी बजने लगी। क्यों, वहीं क्यों बजी? इस ये जो इंटरनेशनल एक्सचेंज मशीन है इससे हुक्मी ताल्लुक है, और इस हुक्मी ताल्लुक से वो हकीकी ताल्लुक कायम हुआ। ये सब समझते हैं, ये मिसाल तो वाज़े है, हर आदमी समझता है, कोई दक्कीक मिसाल नहीं है। अब मेरे भाई ये दूसरी मिसाल समझो, जब कयामत के दिन सूर फूकेगा और तमाम अब्दान मिट्टी में से उग आएंगे,
उसके बाद में फिर रूहें आलम बरज़ख से रेवस आएंगी, तो ये रूहें अपने ही बदन में घुसेंगी या जो भी कमरा खाली मिला उसमें घुस जाएंगी? क्या ख्याल है आपका? अपने ही बदन में घुसेंगी। अपने ही बदन में क्यों घुसेंगी? जो इस दुनिया में जो हमने अमल किया है, तो सिर्फ रूह ने अमल नहीं किया है, सिर्फ जिस्म ने अमल नहीं किया है, रूह और जिस्म दोनों ने अमल किया है। पर जजा और सजा जो मिलेगी वो रूह जिस्म दोनों को मिलेगी, बस रूह अपने ही जिस्म में जाएगी। सवाल ये है कि रूह अपने जिस्म को पहचानती कैसे है? तो अब मानना पड़ेगा कि ये जो मौत का जमाना गुजरा है इसमें ताल्लुक हुक्मी रहा है। ये एक्सचेंज मशीन के वास्ते से ताल्लुक रहा है अमेरिका के सब टेलीफोनों से, इसलिए वो अपने जिस्म को पहचानती है रूह, और वो अपने जिस्म में ही आकर घुसेगी। ये जो ताल्लुक है, अपना पहचानने का ताल्लुक है, ये हुक्मी ताल्लुक है, और उसको जजा और सजा जो होती दोनों शामिल होते हैं, ये हकीकी ताल्लुक है। तो हमेशा हकीकी ताल्लुक अमेरिका के किसी घर में टेलीफोन की घंटी बजने के लिए जरूरी है कि आपके टेलीफोन का ताल्लुक इस इंटरनेशनल एक्सचेंज मशीन से हो, और इसके साथ हुक्मी ताल्लुक है तो वहां हकीकी ताल्लुक होगा। इसी तरीके पर जजा और सजा रूह और जिस्म दोनों को होती है, दोनों के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट हुक्मी ताल्लुक है, और इसी वजह से कयामत के दिन वो अपने बदन को पहचान करके अपने बदन में रू जाएगी। इसको दूसरे अल्फाज में फिर शुरू से मसले को लो और यूं समझो कि हम जब से पैदा हुए हैं मरे नहीं। हम पैदा हुए थे दादा आदम की पीठ से, तमाम उनकी औलाद निकाली गई थी तब हम पैदा हुए थे, फिर रूहें आलम अरवा में रखी गई, फिर वो आलम अरवा से रूहें मां के पेट में बदन में आई, बदन के बाद यहां पैदा हुआ, यहां पैदा होने के बाद में हकीकी ताल्लुक तो रहा जिंदगी भर, फिर उसके बाद में रूह बदन से अलग होकर गुजरी गई पास अवे, लेकिन पास अवे के बाद भी ताल्लुक है। उसी ताल्लुक की बुनियाद पर खबर की जिंदगी में राहत भी पहुंचेंगे, आराम भी पहुंचेगा। फिर दोबारा जब हकीकी ताल्लुक हो जाएगा, रूहें रेवस आएंगी और बदनों में दाखिल हो जाएंगे, फिर उसके बाद जो जन्नत और जहन्नम की जजा और सजा वो हकीकी हो जाएगी। फिर ताबत जीना है, जब से हम पैदा हुए हैं मरे नहीं। पैदा हुए फिर आलम अरवाह में रहे, फिर आलम अब्दान में आए, बॉडी ये दुनिया बॉडी की दुनिया है, फिर इसी दुनिया के अंदर फिर आलम अब्दान में आएंगे, रूहें रिवर्स से आकर हमारे बदनों के अंदर जाएंगी, ये यही दुनिया है। फिर यहां से दूसरी दुनिया में मुंतकिल होंगे जन्नत और जहन्नम में, फिर वहां ताअबद जिंदा रहना है, राहतें पानी है या डंडे खाने। मैं तो तुम्हें सिर्फ इस वक्त इतना ही समझाता था कि हम जो मरते हैं तो मरते नहीं है, यानी नथिंग नहीं हो जाते हैं, बल्कि जो मरते हैं ये मौत का मजा चखते हैं। ये पहला मजमून है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर हैवान, इंसान ही नहीं, ये कयामत का दिन आएगा तो ये सारे जानवर जो पैदा होकर मर गए ये भी सब दोबारा जिंदा होंगे, तो हरेक को मौत का मजा चखना है। ऐसा ज़हनों में से निकाल दो, वह हम मर गए, खत्म, फिनिश। इसी को लोग मसला पूछते हैं कि क्या खुदकुशी करना जायज है? बहुत परेशान खुदकुशी कर सकता है? तो मैं उनसे जवाब देता हूं कि तुम्हारे पास क्या गारंटी है कि मरने के बाद तुम्हारे लिए पुलाव की प्लेट तैयार है? हो सकता है कि दुनिया की परेशानी से ज्यादा परेशानी हो, पर हदीसों में यही बताया गया कि जिस तरह उसने खुदकुशी की है उसी तरह से अजाब रहेगा हमेशा। और ये सारा तस्वूर के खुद अपने आप को मार सकते हैं, खुदकुशी कर सकते हैं या नथिंग हो जाए ताकि तकलीफों से राहत मिले, ये तस्वूर मोमिन के लिए गलत है। और मरता तो कोई है ही नहीं, जब से पैदा हुआ है उस वक्त से लेकर के मौत का बीच में मजा चखता है, फिर वो जब दोबारा हयात आ गई फिर अब नहीं मौत का मजा चखना है। ला यजमाउल्लाह अलैका मौततैन, अल्लाह ताला आप पर दो मौतें जमा नहीं करेंगे।
किसी पर भी अल्लाह ताला दो मौतें जमा नहीं करेंगे। ये एक मौत है और ये मौत भी सिर्फ मजा चखना है, मौत का इससे ज्यादा नहीं है। और वो भी कुछ वक्त तक है, बाद में फिर वो रोह गई है, वो फिर जिस्म के अंदर वापस आनी है। ये एक मजमून है, ये समझ लो। बाकी दो तीन मजमून और हैं, वो फिर आगे समझाएंगे। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। ये मसला बहुत मुश्किल है, लोगों तालिब इल्मों की समझ में नहीं आता है कि मर गए, रूह कहीं गई, बदन मिट्टी हो गया, अब अजाब कब्र में रूह के साथ बदन के अज्जा कैसे शामिल है। हमारे तालिब इल्मों को समझाता तो उनकी समझ में नहीं आता है। इसलिए मैंने इसको बहुत आसान मिसाल से समझाया कि हुक्मी ताल्लुक होगा तो हकीकी ताल्लुक कायम होगा, और हुक्मी ताल्लुक है। इसकी दलील ये है कि कयामत को जब रूहें राव रिवर्स आएंगे तो अपने बदनों को पहचानेंगे। ये कैसे पहचानेंगे? मेरे हाथ जेब में चाबी है, वो जिस गाड़ी को लगेगा वो गाड़ी मेरी है, दूसरी करीब में रखी हुई गाड़ी वो मेरी नहीं है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।